कभी ना कभी तो नोटिस किया होगा कि सारे पक्षी वी शेप में उड़ते हुए। आखिरकार ये सारे पक्षी वी शेप में ही क्यों उड़ते हैं? चाहे तो वो एक रो में भी उड़ सकते हैं, लेकिन उन्हें वी शेप में ही क्यों उड़ना है? इस चीज को समझने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना मुफ्त के ज्ञान पाने के लिए। अगर आपने किसी जहाज को चलते हुए देखा है तब नोटिस करना कि पीछे वाला पानी पूरी तरह से दब जाता है, पर इवेंचुअली उसके आसपास का पानी ऊपर उठने लगता है। यही सेम चीज पक्षियों के साथ भी होता है। जब वो उड़ते हैं उनके पंख के नीचे वाली हवा दब जाती है और उसके आसपास वाली हवा ऊपर उठ जाती है। अगर कोई पक्षी उस पक्षी के पंख के पीछे उड़ेगा तो उसे लेस एफर्ट लगाना पड़ेगा, क्योंकि उसके पीछे की हवा उसको खुद ऊपर उछलती रहेगी। वो ऐसा वारी वारी से करते हैं ताकि सारा एफर्ट एक के ऊपर ना पड़े।